सीमा जी आपके लिए बहुत ही खूबसूरत शायरी रिंगटोन लेकर आए हैं। पसंद आए तो इसे ज़्यादा ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर मुझे सपोर्ट करें। तो आइए बिना देरी किए सुनते हैं शायरी को। कि तुम्हें देखते हैं तो दिल में ऐसी दस्तक होती है, कि तुम्हें देखते हैं तो दिल में ऐसी दस्तक होती है, जैसे सागर में लहरों की हलचल होती है, जैसे सागर में लहरों की हलचल होती है। सोचा था कभी तुम्हें बता ना पाएंगे, सोचा था कभी तुम्हें बता ना पाएंगे। इन आँखों में तुम्हारी सूरत हर पल होती है, इन आँखों में तुम्हारी सूरत हर पल होती है।